ಎಷ್ಟು राइड। अरे लेकिन ये थ्रुम्ब वो कौन सी है पिछली थ्रुम्ब है क्या? तो गाइस ये जो अभी जो गाड़ियाँ गए ना ये हमारे यहाँ पर है ना 25 रुपये घंटे के हिसाब से भाड़े से मिलते हैं। तो ऐसा कुछ इतना दिल पे लेने का नहीं। ये जो हाइपर स्पोर्ट बाइक है ना ये जो ऐसा कुछ नवल S2 S2R निंजा ZX10R ये ऐसा कुछ हाइबुसा लोकल है भाई ये हमारे अहमदनगर के अंदर है ना 25 रुपये घंटा 30 रुपये घंटे के हिसाब से मिलते और हाइबुसा 15 रुपये घंटे के हिसाब से मिलती क्योंकि अभी वो ओल्ड हो गए ना। हाँ। तो इतना कुछ दिल पे लेने वाली बड़ी बात है नहीं। ठीक है।